student, welcome to my channel Educational Buddha. I am Hemant Rana and today we will discuss the chapter number 11, tables and shares of class 4th of NCERT textbook Mathmagic. And this video is useful for all CBSC board school like all Kendriya Vidyalayas. So let us start our video. Page number 120, Shyama's garden. Here you can see the garden of Shyama. Shyama planted sunflower, roses and marigold. So Shyama has planted sunflower, rose and marigold plants in her garden. She has planted them in three flower beds. Her garden looks like this. You can see here her garden. Her garden looks like this. And Shyama says, see how I planted 18 plants in each flower bed. 18 sunflowers, 18 roses and 18 marigold she has planted. And she has planted 18 plants of each flower bed in different ways. So each flower bed has different arrangement. See how the roses are planted. Here these are roses. There are 1, 2, 3, 4, 5, and 6 rows are there, and in each row Shyama planted 1, 2, and 3 roses. So 18 equals 6 multiplied by 3. So there are 6 rows with 3 plants each. एक रो में तीन प्लांट्स उसने प्लांट किए हैं. सो 6 × 3 = 18 प्लांट्स. सो व्हाट आर द वेज इन विच द सनफ्लावर एंड मैरीगोल्ड आर प्लांटेड. दीज आर सनफ्लावर्स एंड दीज आर मैरीगोल्ड. सो 18 इक्वल्स डैश मल्टीप्लाई बाय डैश. सो वी कैन सी हियर there are only one row and there are 18 flower in single row. So 1 18s are 18. So there is dash row with dash plants. So one row with 18 plants. And now time for marigold. Here we can see two rows with 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 9 plants. So 2 rows with 9 plants, that means 2 9s are 18. So there is dash rows with dash plants. So there are 2 rows with 9 plants. And you too can make your own garden. Draw a garden showing flower beds with 48 plants. Each row should have the same number of plants. Now we have to draw a garden showing flower beds with 48 plants. So question is, in how many ways we can arrange 48 plants? 48 को हम कितनी तरह से अरेंज कर सकते हैं? तो चलो आइए देखते हैं. 48 equals 1 48s are 48 48 equals 2 multiplied by 24 48 equals 3 multiplied by 16 48 equals 4 multiplied by 12 and 48 equals 6 multiplied by 8. So
There are five different ways. हमारे पास पांच अलग अलग वे है in which we can plant 48 plants. Now page number 121, jars in the shelf. Here we can see jars are arranged in shelf like this. There are two rows and in each row 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, and 15 jars. Bhima made a shelf for 13 jars. This is a long shelf with two rows and each row has the same number of jars. So can you think of other way to make a shelf to keep 30 jars? हमें कोई और रास्ता पता करना है कि जिस तरह से हम 30 जार्स को अरेंज कर सके. एंड ड्रॉ अ सेल्फ, शो हाउ मेनी जार्स यू विल कीप इन ईच रो एंड हाउ मेनी रोज आर देयर. सो सेम इन हाउ मेनी वेज वी कैन अरेंज 30 जार्स. पहले तो हम देखेंगे कि 30 को कितने तरीके से हम डिवाइड कर सकते हैं. है सो 30 इक्वल्स 1 मल्टीप्लाई बाय 30, 30 इक्वल्स 2 मल्टीप्लाई बाय 15, 30 इक्वल्स 3 मल्टीप्लाई बाय 10, 30 इक्वल्स 5 मल्टीप्लाई बाय 6. ओके सो हियर वी विल अरेंज 30 जार्स इन सच अ वे लाइक दिस. देयर आर 3 rows and 10 jars in each row. हम 3 row बनाएंगे और 1 row में आप 10 jars ही arrange कर सकेंगे. तो total हो जाएंगे 10 threes are 30 jars. और बाकी जो बचे हैं उस तरीके से भी आप 30 jar को arrange कर सकते हैं. You must try the other ways. आपको दूसरे तरीके भी जो मैंने यहाँ पे 3 छोड़ रखे हैं उसको भी try करना चाहिए. Now next topic, easy tricks. This is Bunty and she is Guddu. Bunty says, I do not know the multiplication table of 7. So Guddu says, I know the table of 5. Sorry, I know the table till 5. But there is an easy trick. I can make the table of 7 with the table of 2 and 5. Guddu does not know the multiplication table of 7. Sorry, Bunty does not know the multiplication of 7. And Guddu knows the table till 5 only. 5 तक के ही table आते हैं. But Guddu can make the table of 7 with the table of 2 and 5. वो 2 के table and 5 के table की help से 7 का table बना सकती है. Here table of 2. And here this is table of 5 and Guddu made a table of 7 here. So how can she make a table of 7 with the help of multiplication table of 2 and 5? Can you explain? Can you understand the way? Dekhte hain. Here table of 2 and table of 5. So 2 plus 5. 7. तो टेबल्स के जो आंसर्स मिल रहे हैं हम
उसको अगर प्लस करते जाएंगे तो हमें 7 का टेबल बनता हुआ दिखाई देगा। 2 प्लस 5 7, 4 प्लस 10 14, 6 प्लस 15 21, 8 प्लस 20 28, 10 प्लस 25 35, 12 प्लस 30 42, 14 प्लस 35 49, 16 प्लस 40 56, 18 प्लस 45 63, 20 प्लस 50 70। सो इन सच वे गुड्डू मेड टेबल ऑफ 7 विथ हेल्प ऑफ टेबल ऑफ 2 एंड 5। तो इस तरीके से उसने 2 एंड 5 के टेबल की हेल्प लेके 7 का टेबल बनाया है। नाउ हेल्प बनी टू मेक द टेबल ऑफ 7 यूजिंग टेबल ऑफ 4 एंड 3। अब आपको टेबल तो 7 का ही बनाना है बट 4 एंड 3 के टेबल का यूज करते हुए। तो फर्स्ट वी विल मेक द टेबल ऑफ 4। फोर वन सा 4, फोर टू सा 8, फोर थ्री सा 12, फोर फोर सा 16, फोर फाइव सा 20, फोर सिक्स आर 24, फोर सेवन सा 28, फोर एट सा 32, फोर नाइन सा 36 एंड फोर टेन सा 40। नाउ वी विल मेक टेबल ऑफ 3। थ्री वन सार 3, थ्री टू सार 6, थ्री थ्री सार 9, थ्री फोर सार 12, थ्री फाइव सार 15, थ्री सिक्स आर 18, थ्री सेवन्स आर 21, थ्री एट्स आर 24, थ्री नाइन्स आर 27, थ्री टेन्स आर 13। सो नाउ वी विल मेक अ टेबल ऑफ 7 यूजिंग टेबल ऑफ 4 एंड 3। सो 4 प्लस 3 7, हियर 4 प्लस 3 7, सो 7 वन्स आर 7, 8 प्लस 6 14, सो 7 टूज आर 14, 12 प्लस 9 21, 7 थ्री आर 21, 16 प्लस 12 28, 7 फोर आर 28, 20 प्लस 15 35, 7 फाइव आर 35, 24 प्लस 18 42, 28 प्लस 21 49, 7 7s are 49, 32 प्लस 24 7 8s are 56, 36 प्लस 27 63, सो 7 9s are 63 एंड 40 प्लस 30 70, सो 7 10s are 70। तो इस तरीके से हम 4 एंड 3 के टेबल की हेल्प से 7 का टेबल बना सकते हैं। नाउ पेज नंबर 123, हाउ मेनी कैट्स सम ऑफ गायत्रीज कैट्स वर प्लेइंग इन बॉक्स व्हेन सी ट्राई टू काउंट ऑल सी कुड सी लेग्स सी काउंटेड 28 लेग्स। सो हाउ मेनी कैट्स आर देयर इन द बॉक्स। गायत्री कैन नॉट सी हाउ मेनी कैट्स इन द बॉक्स बट शी कुड सी ओनली द लेग्स ऑफ द कैट्स एंड सी काउंटेड 28 लेग्स। ओके, सो 8 लेग्स मीन्स 2 कैट्स, सो 12 लेग्स मीन्स हाउ मेनी कैट्स। गायत्री थॉट 8 लेग्स मीन्स 2 कैट्स, सो 12 लेग्स मीन्स हाउ मेनी कैट्स। सो इन दिस टेबल हाउ मेनी लेग्स एंड हाउ मेनी कैट्स, यहाँ पे हम लेग्स लिखेंगे एंड यहाँ में हम उस लेग के अकॉर्डिंग कैट्स कितनी होती हैं वो लिखेंगे। फॉर एग्जाम्पल 4 लेग्स मीन्स ओनली 1 कैट्स बिकॉज 1 कैट्स हैविंग 4 लेग्स। 8 लेग्स मीन्स 2 कैट्स,
12 lakhs means 3 cats. So here 12 lakhs means 3 cats. Now 12 plus 4, 16. 16 lakhs means 4 cats. 16 plus 4, 20 lakhs means 5 cats. 20 plus 4, 24 lakhs means 6 cats. 24 plus 4, 28 lakhs means 7 cats. And 28 plus 4, 32 lakhs means 8 cats. So 28 lakhs means how many cats? 28 lakhs means 7 cats. Now, Billu has kept his chickens in a box and he counted 28 legs. So how many chickens are there? Okay, so first of all, how many legs chicken have? Chicken ko kitne pair hote hai? So chicken has only 2 legs and here Billu counted 28 legs altogether. अगर एक चिकन को दो लेग होते हैं और अगर उसने 28 लेग्स काउंट किए हैं, सो हाउ मेनी चिकन्स आर देयर? जितने लेग हैं उसको 2 से डिवाइड करेंगे, सो 28 डिवाइडेड बाय 2. एंड जब भी हमें 2 से डिवाइड करना है तो हमें समझ लेना चाहिए कि 2 से डिवाइड करना दैट मींस हाफ करना है, आधा करना है. So 28 divided by 2, that means half of 28. So half of 28 equals 14 chickens. So there are 14 chickens in box. Next question. Leela has not gone to school for 21 days. For how many weeks was she away from school? So here we have to count the number of weeks. यहाँ पे हमें week count करने हैं, हमें days तो already दिए हैं, तो हमें ये पता करना है कि how many days in week, एक week में कितने days होते हैं. So there are 7 days in a week. तो जितने days दिए हैं उसको अगर हम 7 से डिवाइड करेंगे तो हमें वीक पता चल जाएंगे. सो देयर आर 21 डेज, सो 21 डिवाइडेड बाय 7. सो 7 के टेबल में 21 कहां आता है? सो 7 वन्स आर 7, 7 टू आर 14, 7 थ्री आर 21. सो 21 डिवाइडेड बाय 7 इक्वल्स 3. सो देयर आर 3 वीक्स. Page number 124. Jumping animals. Do you remember the jumping animals of class 3rd? Class 3rd may be jumping animals there, frog, rabbits, etc. Here, a frog jumps 3 steps at a time, starting from 0. And count the jumps he takes to reach 27. Frog है हमारा, वो 0 से start करके 3 step jump कर रहा है. तो first step उनका होगा 3 पे, next 3 steps after 3, 1, 2, 3, 6, next 1, 2, 3, 9, 1, 2, 3, 12, 12 plus 3, 1, 2, 3, 15, 15 plus 3, 1, 2, 3, 18, 18 plus 3, 1, 2, 3, 21, 21 plus 3, 1, 2, 3, 24, 1, 2, 3, 27, 1, 2, 3, 30, 1, 2, 3, 33, 1, 2, 3, 36, 1, 2, 3, 39, 1, 2, 3, 42, 1, 2, 3, 45, 1, 2, 3, 48, 1, 2, 3, 51, 1, 2, 3, 54, 1, 2, 3, 57, 1, 2, 3, 60, 1, 2, 3, 63, 1, 2, 3, 66.
तो जहां जहां हमने राउंड किया है फ्रॉग वहां वहां उस नंबर पे जंप करेगा. सो काउंट द जंप्स ही टेक्स टू रीच 27. सो हाउ मेनी जंप्स अ फ्रॉग टेक्स, उसको कितने जंप लेने पड़ेंगे 27 तक पहुंचने के लिए. सो 1 2 3 4 5 6 7 8 एंड 9, 9 जंप लेने पड़ेंगे. ओके सो हाउ कैन वी फाइंड, सो ही हैज टेकन 27 डिवाइडेड बाय 3, उसको 27 पे पहुंचना है एंड ही जंप्स 3 स्टेप्स एट अ टाइम, और वो एक साथ 3 स्टेप जंप करता है. तो जहां पर उसको पहुंचना है उसको 3 से डिवाइड करना पड़ेगा. तो 27 मल्टीप्लाई बाई 3, तो 3 के टेबल में 27 कहाँ आता है? सो 3 9s are 27. सो ही टेक्स 9 जंप्स टू रीच 27. तो उसको 27 पे पहुंचने के लिए 9 स्टेप जंप करना पड़ेगा. नाउ ही हैज टेकन डैश जंप इफ ही इज एट 36. अब 36 को ऊपर पहुंचने के लिए कितने स्टेप जंप करने पड़ेंगे? सो काउंट 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 एंड 12. 36 मल्टीप्लाई बाई 3 इक्वल्स 12 जंप्स. नाउ इफ ही इज एट 42 ही हैज टेकन डैश जंप. वेर इज 42? हियर दिस 42. सो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 एंड 14 जंप्स ही हैज टेकन. वो अगर 14 जंप करेगा तब जाके 42 पे पहुंचेगा. नाउ नेक्स्ट पोर्शन, स्टार्टिंग फ्रॉम 0 अ रैबिट जंप्स 5 स्टेप्स एट अ टाइम. नाउ टाइम फॉर रैबिट, रैबिट स्टार्टेड फ्रॉम 0 एंड ही जंप्स 5 स्टेप्स एट अ टाइम स्टार्टिंग फ्रॉम 0, और वो एक साथ 5 स्टेप जंप करता है 0 से स्टार्ट करते हुए. तो 0 से उसने स्टार्ट कर दिया तो फर्स्ट स्टेप उसका जाएगा 5 पे. नाउ 5 प्लस 5 10 पे आएगा, 10 प्लस 5 15, 15 प्लस 5 20, 20 प्लस 5 25, 25 प्लस 5 30, 30 प्लस 5 35, 35 प्लस 5 40, 40 प्लस 5 45, 45 प्लस 5 50, 50 प्लस 5 55, 55 प्लस 5 60, 60 प्लस 5 65. तो जिस जिस नंबर पे हमने सर्कल किए हैं उस नंबर पे रैबिट जंप करेगा. नाउ इन हाउ मेनी जंप्स डज ही रीच 25, तो कितने जंप के बाद 25 पे पहुंचेगा? अगर वो एक जंप में 5 स्टेप जंप करता है तो जहां पहुंचा है उसको 5 से डिवाइड करो. दैट मीन्स 25 डिवाइडेड बाय 5. तो 5 के टेबल में 25 कहाँ आता है? 5 5s are 25. आप यहां से यहां पर भी देख सकते हैं, 1 जंप 2 3 4 एंड 5. सो 5 जंप्स रैबिट टेक, रैबिट 5 जंप लेगा टू रीच एट 25. 25 पे पहुंचने के लिए उसको 5 जंप लगेंगे. एंड ही रीचेस डैश आफ्टर टेकिंग 8 जंप्स. अगर वो 8 जंप लेता है तो कहाँ पहुंचेगा? यहां हमें ऑलरेडी बता दिया गया कि वो 25 पे पहुंचा है, उसने कितने जंप लिए होंगे तब हमने डिवाइड किया था. लेकिन यहां तो हमें पहले से जंप बता दिए हैं कि 8 जंप तो उसने ले लिए हैं. आप बताओ कि कहां पहुंचा होगा. तो अगर एक बार में 5 स्टेप जंप कर रहा है तो 8 जंप के बाद कहां पहुंचेगा? सिंपल, 8 5s are 40. यहां पर भी देख लें आप,
वन जंप के बाद फाइव पे पहुंचेगा, तो 1 2 3 4 5 6 7 एंड 8 जंप, एट जंप के बाद वो पहुंचेगा 40 में। नाउ ही नीड्स डैश जंप्स टू रीच 55। अब उसको पहुंचना है 55 पे, तो उसको कितने जंप लेने पड़ेंगे? सो 55 डिवाइडेड बाय 5 इक्वल्स 11। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 एंड 11, 55। अगर उसको 55 पे पहुंचना है तो 11 जंप लेने पड़ेंगे। नेक्स्ट पोर्शन प्रैक्टिस टाइम। ओके, फर्स्ट क्वेश्चन इज 28 डिवाइडेड बाय 2। अब डिवाइड कैसे करेंगे? तो फर्स्ट वी विल कंफर्म द फर्स्ट डिजिट ऑफ नंबर। फर्स्ट डिजिट इज 2। हम पहली डिजिट को कंफर्म करेंगे कि फर्स्ट डिजिट इज ग्रेटर देन और लेस देन ऑफ दिस नंबर। यहां पे जो नंबर लिखा हुआ है उस नंबर से इसकी जो फर्स्ट डिजिट है वो ग्रेटर देन है, लेस देन है या इक्वल टू है। अगर ग्रेटर देन है और लेस सॉरी ग्रेटर देन या इक्वल टू है तो हम उस सिंगल डिजिट को ही पहले डिवाइड करेंगे। तो यहाँ पे 2 है तो 2 के टेबल में 2 भी आता ही है, तो पहले हम 28 को नहीं लेंगे, ओनली इस 2 को ही डिवाइड करेंगे। सो 2 1 इज 2, 2 माइनस 2 0, 8 कम्स डाउन। नाउ 8 डिवाइडेड बाई 2, सो 2 के टेबल में 8 कहाँ आता है? सो 2 4s are 8, सो 8 माइनस 8 0, दिस इज आ आंसर एंड आंसर इज 14। नेक्स्ट 56 डिवाइडेड बाई 7, एंड हियर यू कैन सी फर्स्ट डिजिट इज 5 एंड 5 इज लेस देन 7, सो 5 इज नॉट डिवाइडेड बाय 7। 5 को हम 7 से डिवाइड कर सकते हैं? नहीं है। वाई? बिकॉज 5 इज लेस देन 7, 7 से छोटा है। तो यहाँ पे पूरे दो डिजिट को मिक्स करेंगे 56। अब 56 7 के टेबल में कहाँ आता है? तो 7 8s are 56, 6 माइनस 6 0 एंड 5 माइनस 5 0। यस, आप यहाँ देखेंगे मैंने यहाँ पे 1 2 के ऊपर लिखा है, 8 के ऊपर 4 लिखा है। यहाँ 2 को डिवाइड कर रहा था, जिस डिजिट को डिवाइड कर रहा हूँ उसके ऊपर ही नंबर लिखूंगा। यहाँ पे मैं 56 को डिवाइड कर रहा हूँ, तो जितने डिजिट्स मिला देते हैं हम डिवाइड करने के लिए, उसका जो वंस प्लेस है लास्ट डिजिट उसके ऊपर ही नंबर लिखेंगे। मैं ये 8 5 के ऊपर नहीं लिख सकता और ना 5 और 6 के बीच में लिख सकता हूँ। इसको मैं जो नंबर को डिवाइड कर रहा हूँ दैट मीन्स कि 56, और 56 की जो लास्ट डिजिट है दैट मीन्स कि 6, 6 के ऊपर ही 8 लिखूंगा। अगर मैंने 8 5 के ऊपर लिखा है तो भी रॉन्ग है, और 5 और 6 दोनों के बीच में लिखा है तो भी रॉन्ग है। नेक्स्ट क्वेश्चन 48 डिवाइडेड बाय 4। अगेन 4 4 दोनों इक्वल है, सो 4 1s is 4, 4 माइनस 4 0, 8 कम्स डाउन एंड 4 2s are 8, सो आंसर इज 12। नेक्स्ट क्वेश्चन 66 डिवाइडेड बाय 6। सो 6 6 इक्वल, 6 1s are 6, 6 माइनस 6 0, 6 कम्स डाउन एंड 6 1s are 6, 6 माइनस 6 0, सो आंसर इज 11। नेक्स्ट क्वेश्चन 96 डिवाइडेड बाय 8। ओके, हियर 9 इज ग्रेटर देन 8, ये 8 से बड़ा है, तो 9 तो 8 के टेबल में आता नहीं है, तो 9 को डिवाइड कैसे करेंगे? तो 9 नहीं आता 8 के टेबल में, लेकिन 9 से छोटा नंबर तो आता है, दैट मींस कि 8 1s are 8 एंड 8 इज लेस देन 9, तो हम 8 1s are 8 इस तरीके से भी डिवाइड
कर सकते हैं. एंड नाउ 9 माइनस 8 इक्वल्स 1 एंड 6 कम्स डाउन. नाउ वी हैव 16. सो 8 के टेबल में 16 कहाँ आता है? 8 टूज आर 16. सो 6 माइनस 6 0 एंड 1 माइनस 1 0. नेक्स्ट क्वेश्चन, 110 डिवाइडेड बाय 10. ये टू डिजिट, तो सबसे पहले हम यहाँ पे टू डिजिट ही लेंगे क्योंकि वन डिजिट से तो काम चलेगा नहीं. सो टू डिजिट बिकम्स 11 एंड 11 इज ग्रेटर देन 10. तो 10 के टेबल में 11 नहीं आते, लेकिन 11 से छोटा डिजिट 10 तो आता है. सो 10 वंस आ 10, यहाँ मैं 11 को डिवाइड कर रहा हूँ, नॉट 1. सो ये लास्ट डिजिट के ऊपर 1 लिखूंगा. सो 10 वंस आ 10, 11 माइनस 10 1, 0 कम्स डाउन. नाउ 10 वंस आ 10, 0 माइनस 0 0, 1 माइनस 1 0. सो आंसर इज 11. नेक्स्ट पोर्शन, पेज नंबर 125, प्रैक्टिस, सॉरी, बिफोर वी स्टार्ट पेज नंबर 125, देयर इज सम प्रैक्टिस क्वेश्चन फॉर यू. नाउ डिवाइड 584 डिवाइडेड बाय 6. सो हियर 5 इज लेस देन 6. So we took two digits together. That means 5 and 8, 58. Now 6 के टेबल में 58 कहाँ आता है? 58 से छोटा वाला डिजिट कहाँ आता है? So 6 9s are 54. 8 minus 4 4 and 5 minus 5 0. Now 4 comes down. Now 4 4 becomes 44. अब 44 भी 6 के टेबल में नहीं आता है, लेकिन उससे छोटा तो डिजिट आता है ना. So 6 7s are 42. 4 minus 2 0 and 4 minus 2 2 and 4 minus 4 0. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, हम ये देखेंगे कि ये वाले नंबर को क्या कहेंगे. तो ये जो नंबर अंदर लिखा जाता है, दिस इज कॉल्ड डिविडेंड. एंड जो नंबर बाहर लिखा जाता है, दिस इज कॉल्ड डिवाइजर. और जो हमें आंसर मिलता है सबसे ऊपर, दिस इज कॉल्ड क्वोशेंट. एंड जो सबसे नीचे हमें मिलता है, दिस इज कॉल्ड रिमाइंडर. ओके, अब इसके बाद हम एक ये चीज देखते हैं कि हमने जो आंसर फाइंड आउट किया है वो राइट है या रॉन्ग है. वेदर वी आर राइट और रॉन्ग, हाउ कैन वी आइडेंटिफाई, वो हम आइडेंटिफाई कैसे करें कि एम आई राइट और रॉन्ग, हम सही हैं या गलत है. सो आपको यहाँ पे जो क्वेश्चन मिला है उसको मल्टीप्लाई करें डिवाइजर से. दैट मीन्स 97 मल्टीप्लाई बाय 6. सो 6 7s are 42. 42 का लिखेंगे 2, कैरी फॉरवर्ड होगा 4. 9 6 are 54 and 54 plus 4 58. So we get 582. But हमें जो रिमाइंडर मिला है उसको ये वाले आंसर में प्लस करना है. रिमाइंडर मिला है 2, तो 582 को 2 से प्लस करो. सो 2 2 2 plus 2 4 8 and 5. सो 584, दैट मीन्स कि डिविडेंड हमें मिलना चाहिए. दैट मीन्स कि वी आर राइट, अदरवाइज वी आर रॉन्ग, नहीं तो हम गलत हैं. यहाँ पे हमें डिविडेंड मिल गया, दैट मीन्स कि वी आर राइट, हम सही हैं. नाउ पेज नंबर 125, सी सेल्स. Drew lives near the sea. He thought of making necklaces for his three friends. He looked for seashells the whole day. He collected 112 seashells by evening. Now he had many different colorful and shiny shells. Drew
is having three friends and he looked for seashells the whole day and he collected 112 seashells by evening. और उसने शाम तक 112 seashells इकट्ठे किए हैं. एंड ही थॉट आई विल मेक अ नेकलेस ऑफ 12 सेल्स. विल दीज सेल्स बी इनफ टू मेक नेकलेसेस फॉर माई ऑल फ्रेंड्स. एंड हाउ मेनी फ्रेंड्स आर देयर आर थ्री फ्रेंड्स. और उसके तीन फ्रेंड्स थे और वो हर एक के लिए नेकलेस बनाना चाहता है. एंड ही विल यूज 28 सेल्स टू मेक वन नेकलेस. एक नेकलेस बनाने के लिए वो 28 सेल्स का यूज करेगा. सो हियर ही टूक 28 सेल्स फॉर वन नेकलेस. सो 12 माइनस 28 आफ्टर मेकिंग वन नेकलेस ही वॉज लेफ्ट विथ 84 सेल्स. अगर एक नेकलेस उसने बना लिया उसके बाद उसके पास 84 सेल्स बचेंगे. अगेन ही टुक 28 मोर सेल्स फॉर वन नेकलेस. और एक और नेकलेस बनाने के लिए उसने 24 में से भी 28 सेल्स निकाल लिए. सो नाउ हाउ मेनी सेल्स आर लेफ्ट नाउ. सो 84 माइनस 28. सो 84 में से उसने 28 सेल्स ले लिए तो क्या बचेगा? 56 सेल्स. देन ही टूक सेल्स फॉर द थर्ड नेकलेस. फर्स्ट बना लिया उसने नेकलेस 112 में से 28 ले लिए 84 बचे. सेकंड नेकलेस बनाया 84 में से भी 28 ले लिए 56 बचे. नाउ ही हैज ओनली 56 सेल्स. अब उसके पास 56 ही सेल्स बचे हैं. अब 56 में से भी थर्ड नेकलेस बनाने के लिए वो 28 सेल्स ले लेगा. तो 56 माइनस 28 28. तो तीन नेकलेस तो ऑलरेडी बन गए उसने बना लिए उसने ना. और तीन नेकलेस बनाने के बाद भी उसके पास 28 सेल्स बच रहे हैं. तो उसके पास एक और भी नेकलेस बनाने के लिए सेल्स बचे हुए है ना. सो हाउ मेनी नेकलेसेस कैन ध्रुव मेक फ्रॉम 112 सेल्स. तो तीन तो बनाने के बाद भी अगर 28 बचे हैं तो एक और बना सकता है. दैट मीन्स ध्रुव कैन मेक फोर नेकलेसेस एंड ही इज हैविंग ओनली थ्री फ्रेंड्स. और उसके पास तीन ही फ्रेंड है. सो आर द सेल्स इनफ फॉर मेकिंग नेकलेसेस फॉर ऑल हिज फ्रेंड्स. तो उनके तीन फ्रेंड्स के लिए तीन नेकलेस बनाने के लिए क्या सेल्स इनफ है? यहाँ तो चार नेकलेसेस बन रहे हैं ना. तो यस इनफ है. यहां पर भी आप देख सकते हैं टोटल उसके पास सेल्स है 112. और अगर वो 28 सेल्स का यूज करके वन नेकलेस बना रहा है तो 28 फोर्स आर 112. सो 24 एट्स आर 112. तो फोर नेकलेसेस बन रहे हैं. नेक्स्ट कन्नू मेड अ नेकलेस ऑफ 17 सी सेल्स. हाउ मेनी सच नेकलेसेस कैन बी मेड यूजिंग 100 सी सेल्स. सिंपल 100 डिवाइडेड बाय 17. सो 17 का टेबल यहां पे है. तो 17 के टेबल में 100 कहीं आता है? नो. लेकिन 100 से छोटा डिजिट आता है. 17 फाइव सर 85. सो 17 फाइव सर 85. 17 माइनस 85 15. सो कन्नू कैन मेक ओनली 5 नेकलेसेस. उसके पास 15 और बच जाते हैं लेकिन उसमें से तो नेकलेस बना नहीं सकता है. तो टोटल 5 नेकलेस ही बना पाएगा. नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बी. वन कार्टन कैन होल्ड 85 शो बार्स. शेली वांट्स टू पैक 338 शो बार्स. सो हाउ मेनी कार्टन्स डज सी नीड फॉर पैकिंग ऑल ऑफ देम.
338 डिवाइडेड बाय 85, टोटल उसके पास 338 सोप बार है और वो एक कार्टून में 85 सोप बार रखती है। तो 85 के टेबल में 338 कहाँ आते हैं? नहीं आते हैं, लेकिन उससे छोटा डिजिट आता है, यस 255, 340 तो बड़ा हो जाएगा, तो 255 आता है। 85 threes are 255, सो 338 माइनस 255 इक्वल्स 8 माइनस 53 एंड 33 माइनस 25 8। सो यहाँ पे 83 सोप बार और बच रहे हैं, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं बोला कि बचाने भी हैं, यहाँ तो हमें ये बोला है कि हाउ मेनी कार्टून डस ही नीड फॉर पैकिंग ऑल ऑफ देम, सारे के सारे पैक करने हैं। तो अगर उसने 3 कार्टून लिए तो इतने तो पैक कर लिए, लेकिन इतने और बच रहे हैं ना, तो इसको पैक करने के लिए भी उसे एक और कार्टून चाहिए। सो इफ सी टेक 3 कार्टून्स देन सी कैन पैक ओनली 255 सोप बार्स, 3 कार्टून में तो 255 सोप बार ही पैक होंगे। Thus, Shelly will need 4 cartoons to pack 338 soap bars. तो अगर उसको 338 soap bar को पैक करना है तो उसे 4 cartoons चाहिए। Now, Manpreet wants 1500 sacks of cement for making house. A truck carries 250 sacks at time. So how many trips will the truck make? Manpreet wants 1500 sacks of cement for making a house. घर के लिए इतने sacks चाहिए cement के। And a truck carries 250 sacks at a time. और एक बार में ट्रक है वो 250 sacks ही ला सकता है। So how many trips will the truck make? 1500 divided by 250. So 250 का तो टेबल आता नहीं, लेकिन श्योर हमें 25 का टेबल आता है, है ना? और हमने सीखा था कि अगर 25 के पीछे एक जीरो लगा देंगे तो 250 का टेबल ही हो जाएगा, उसका आंसर जो बनेगा उसके पीछे भी जीरो लगा सकते हैं। फॉर एग्जांपल 25 2s are 50, सो 250 मल्टीप्लाई बाय 2 करेंगे तो यहाँ पे हमें 500 मिलेगा। सिंपल है, वो हमने आगे के चैप्टर में सीख लिया है। तो यहाँ पर 250 को जीरो हटा दें, यहाँ से भी जीरो हटा दें, तो 150 कहीं आता है, यस 25 6 are 150, सो 250 मल्टीप्लाई बाय 6 इक्वल 1050, एंड सो 1500 माइनस 1500 इक्वल्स 0। सो दस द ट्रक विल मेक ओनली 6 ट्रिप्स टू कैरी 1500 सैक्स ऑफ सीमेंट्स। Now, second question, a driver charges rupees 500 for a trip. So, how much will Manpreet pay the driver for all the trips? So, driver है, वो एक trip के लिए 500 rupees अगर charge करता है, तो वो कितने रुपए charge करेगा? यहाँ पे total trip हो रही है 6, और वो 500 रुपीस एक ट्रिप के चार्ज कर रहा है, तो वो 6 टाइम 500 रुपीस लेगा। अगर 6 टाइम 500 रुपीस लेता है तो 500 मल्टीप्लाई बाय 6, सो व्हाट इज द आंसर ऑफ 500 मल्टीप्लाई बाय 6? तो यहाँ पे 500 मल्टीप्लाई बाय 6 करना है, तो जो पीछे की दो जीरो है उसको अगर हम थोड़ी देर नेगलेक्ट करें तो भी मिलता है 5 and 6। सो 5 and 6 जो मिलता है, 5 6 are 30, और 30 के पीछे 2 0 लगा दे, दैट मीन्स 30 0 0 3000। दस मनप्रीत विल पे रुपीज 3000 टू द ड्राइवर फॉर ऑल द ट्रिप्स, एंड हाउ मेनी ट्रिप्स आर देयर? 6 ट्रिप्स, तो उसको 6 ट्रिप के लिए
3,000 रुपी पे करने पड़ेंगे। किसको पे करने पड़ेंगे? ड्राइवर को। नाउ नेक्स्ट टॉपिक, गंगूज स्वीट्स। गंगू एंड दीज आर गंगूज स्वीट्स, दिस इज राबिया एंड राबिया सेज प्लीज पैक 4 लड्डूज इन अ बॉक्स एंड आई नीड 23 स्मॉल बॉक्सेस। राबिया नीड 23 स्मॉल बॉक्सेस विथ 4 लड्डूज इन ईच बॉक्स। एक बॉक्स में 4 लड्डू होंगे, वैसे उसको 23 बॉक्सेस चाहिए। एंड हाउ मेनी लड्डूज आर देयर हियर? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10 लड्डूज हियर। एंड हियर हाउ मेनी लड्डूज? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and 8 लड्डूज। सो इन टोटल 10 मल्टीप्लाई बाई 8 इक्वल्स 80 लड्डूज। सो देर आर 80 लड्डूज इन ऑल, और एक बॉक्स में 4 लड्डू को पैक करना है। सो आर द स्वीट्स इन द ट्रे इनफ टू पैक 23 स्मॉल बॉक्सेस? ट्रे में टोटल लड्डू है 80 और 23 बॉक्सेस पैक करने हैं। 23 बॉक्स पैक करने के लिए 80 लड्डू इनफ है। सो टोटल नंबर ऑफ लड्डू इक्वल 80 एंड नंबर ऑफ लड्डूज इन वन बॉक्स इक्वल 4। नाउ राबिया नीड्स 23 स्मॉल बॉक्सेस ऑफ लड्डूज। सो नंबर ऑफ लड्डूज इन 23 बॉक्सेस इक्वल 23 मल्टीप्लाई बाई 4 एंड 23 मल्टीप्लाई बाई 4 इक्वल्स 92। That means Rabia need 92 laddus for 23 box, and Gangu is having only 80 laddu in all, और उसके पास total 80 laddu ही है। So there are only 80 sweets in the tray, which are not enough to pack 23 small boxes. So 23 small box pack करने के लिए 80 लड्डू जो है वो इनफ नहीं है। सो हाउ मेनी मोर स्वीट्स आर नीडेड? तो और कितनी स्वीट्स चाहिए हमें? टोटल हमें 92 चाहिए और हमारे पास 80 है, तो 92 माइनस 80। सो व्हाट इज द आंसर ऑफ 92 माइनस 80? 12। दैट मीन्स कि हमें 12 लड्डू स्वीट्स और चाहिए। एंड गंगू ऑल्सो हैज अ बिगर बॉक्स इन विच ही पैक्स 12 लड्डूज। सो हाउ मेनी बॉक्सेस डज ही नीड फॉर पैकिंग 60 लड्डूज? अब मानो कि उसके पास 60 लड्डूज हैं और जो बॉक्स है गंगू के पास उसमें 12 लड्डू रहते हैं, तो टोटल कितने बॉक्सेस पैक करेगा वो? तो नंबर ऑफ लड्डूज गंगू पैक्स इन वन बॉक्स इक्वल 12 एंड टोटल लड्डूज टू बी पैक्ड इक्वल 60। सो नंबर ऑफ बॉक्सेस रिक्वायर्ड इक्वल 60 मल्टीप्लाई बाई 12। तो 12 के टेबल में 60 कहाँ आता है? 12 फाइव आर 60। दैट मीन्स 5 बॉक्सेस नीडेड टू पैक 60 लड्डूज। 60 लड्डू को पैक करने के लिए 5 बॉक्सेस उसको चाहिए होंगे। नाउ नेक्स्ट पोर्शन, पेज नंबर 127, प्रैक्टिस टाइम। नीलू ब्रॉट 15 स्टोरी बुक्स टू हर क्लास टूडे। 45 स्टूडेंट्स आर प्रेजेंट। हाउ मेनी चिल्ड्रन विल नीड टू शेयर वन बुक? ओके, नीलू ब्रॉट ओनली 15 स्टोरी बुक टू हर क्लास। उसके क्लास में वो इतने स्टोरी बुक लेके गई है। एंड टूडे 45 स्टूडेंट्स आर प्रेजेंट। सो हाउ मेनी चिल्ड्रन विल नीड टू शेयर वन बुक? अगर वो 15 स्टोरी बुक पूरे क्लास को बांटती हैं तो एक बच्चे के पास एक तो आएगी नहीं, बिकॉज देर आर 45 स्टूडेंट्स आर प्रेजेंट।
45 हैं, तो कुछ बच्चों को मिला के ही एक स्टोरी बुक देनी पड़ेगी, तो कुछ बच्चों को शेयर करनी पड़ेगी एक स्टोरी बुक, तो कैसे पता करेंगे? सो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स प्रेजेंट इन द क्लास इक्वल 45 एंड नंबर ऑफ बुक्स ब्रॉट बाय नीलू टू द क्लास इक्वल्स 15. सो नंबर ऑफ चिल्ड्रन शेयरिंग वन बुक इक्वल्स 45 डिवाइडेड बाय 15. सो 15 के टेबल में 45 कहाँ आता है? यहाँ पे डिवाइड करें, 15 वंस आर 15, 15 टूस आर 30 एंड 15 थ्रीस आर 45. सो 5 माइनस 5 0 एंड 4 माइनस 4 0. सो आर आंसर इज 3. सो 3 चिल्ड्रन विल शेयर वन बुक. तो तीन बच्चों को एक बुक शेयर करनी पड़ेगी. नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रैक्टिस टाइम. अ फैमिली ऑफ 8 पीपल नीड्स 60 केजी वीट फॉर अ मंथ. हाउ मच वीट डज दिस फैमिली नीड फॉर अ वीक? जो 8 लोगों की फैमिली है उनको एक महीने में 60 केजी वीट चाहिए, तो पूरे वीक में उनको कितना वीट चाहिए? वीट दैट मीन्स गेहूं. एंड हाउ मेनी वीक्स आर देयर इन वन मंथ? तो रिमेंबर, वन मंथ इक्वल्स 4 वीक. सो अ फैमिली नीड वीट फॉर अ मंथ इक्वल 60 केजी एंड वन मंथ इक्वल 4 वीक्स. 60 केजी एक महीने में चाहिए और एक महीने में 4 वीक्स होते हैं, तो एक वीक में कितने चाहिए? तो 60 को 4 से डिवाइड करना पड़ेगा. सो वीट रिक्वायर्ड इन अ वीक इक्वल 60 डिवाइडेड बाय 4. एंड हियर यू कैन सी 6 इज ग्रेटर देन 4, तो 6 डिवाइड होगा 4 से. यस, 4 वंस आर 4, 6 माइनस 4 2, 0 कम्स डाउन. नाउ 20, सो 4 फाइव्स आर 20, 20 माइनस 20 0. सो 60 डिवाइडेड बाय 4 इक्वल्स 15. सो द फैमिली नीड 15 केजी ऑफ वीट इन वीक. नेक्स्ट क्वेश्चन, राजिया वॉन्ट्स चेंज फॉर रुपीज 500. उसको 500 रुपीज की चेंज चाहिए. सो हाउ मेनी नोट्स विल सी गेट इफ सी वॉन्टेड इन रिटर्न? ऑल 100 रुपी नोट्स. अगर वो सारे के सारे 100 रुपी नोट में ही चेंज चाहती हो तो कितने नोट्स मिलेंगे? 500 डिवाइडेड बाय 100, दैट मीन्स 5 नोट्स. ऑल 50 रुपी नोट्स, सारे के सारे 50 रुपी में चाहिए, तो 500 डिवाइडेड बाय 50 इक्वल्स 10 नोट्स. ऑल 20 रुपी नोट्स, 500 डिवाइडेड बाय 20 इक्वल्स 25 नोट्स. एंड ऑल 5 रुपी नोट्स, सो 500 डिवाइडेड बाय 5 इक्वल्स 100 नोट्स. नेक्स्ट क्वेश्चन, यू हैव टू डिस्ट्रीब्यूट 72 टमेटोज इक्वली इन 3 बास्केट्स. हाउ मेनी टमेटोज विल देयर बी इन ईच? सो हियर टोटल टमेटोज इक्वल 72 एंड नंबर ऑफ बास्केट्स इक्वल 3. सो नंबर ऑफ टमेटोज इन ईच बास्केट इक्वल 72 डिवाइडेड बाय 3. एंड हियर 7 इज ग्रेटर देन 3, सो 7 कैन बी डिवाइडेड बाय 3. सो 3 वंस आर 3 एंड 3 टूस आर 6, 3 थ्रीस आर 9. तो 9 इज ग्रेटर देन 7, 9 तो 7 से बड़ा हो गया. सो 3 टूस आर 6, 7 माइनस 6 1, 2 कम्स डाउन. एंड 3 वंस आर 3, 3 टूस आर 6, 3 थ्रीस आर 9, 3 फोर्स आर 12, 2 माइनस 2 0 एंड 1 माइनस 1 0. सो आर आंसर इज 24. सो ईच बास्केट कंटेन्स 24 टमेटोज. एक बास्केट में 24 टमेटोज रहेंगे. नेक्स्ट क्वेश्चन, देयर आर 350 ब्रिक्स
in hand cart, Binod found the weight of a brick to be 2 kg. What will be the weight of all the bricks? Here, weight of one brick is 2 kg and weight of 350 bricks equal 350 multiplied by 2. So 350 multiplied by 2, 2 zeros are 0, 2 fives are 10, 10 ka yahan pe 0 likhenge, carry forward hoga 1, 3 twos are 6 and 6 plus 1, 7. So there are 700 kg. Thus, the total weight of all the bricks in the hand cart is 700 kg. Now, next question. Page number 129. Try doing these. Ab hame divide karna hai. 65 divided by 5. So, 6 is greater than 5. So, 5 ones are 5. 6 minus 5, 1. 5 comes down. So, 1 5 becomes 15. So, 5 ones are 5. 5 twos are 10. And 5 threes are 15. 5 minus 5, 0. And 1 minus 1, 0. So, our answer is 13. Next question. 84 divided by 2. 8 is greater than 2. So, 2 ones are 2. 2 twos are 4. 2 threes are 6. And 2 fours are 8. So, 8 minus 8, 0. And 4 comes down. 0, 4, 4. So, 2 ones are 2. And 2 twos are 4. So, 4 minus 4, 0. Next question. 69 divided by 3. So, first digit of 69 is 6. So, see, and 6 is greater than 3. So, 3 ke table mein 6 kahan aata hai? 3 ones are 3 and 3 twos are 6. So, 6 minus 6, 0. 9 comes down. So, 3 ones are 3, 3 twos are 6 and 3 threes are 9. So, 9 minus 9, 0. So, our answer is 23. Next question. 90 divided by 6. So, here 9 is also greater than 6. So, 9 can be divided by 6. So, 6 ones are 6 and 6 twos are 12. So, 12 to bada ho gaya. So, 6 ones are 6. So, 9 minus 6, 3. 0 comes down. Now, 3, 0 becomes 30. So, 6 ones are 6. 6 twos are 12. 6 threes are 18. 6 fours are 24. And 6 fives are 30. So, 30 minus 30, 0. Next question. 72 divided by 4. So, 7 ones are 4. 4 ones are 4. 7 minus 4, 3. 2 ko niche layenge. So, 3, 2, 32 ban jayega. And 4, 8s are 32. 2 minus 2, 0. And 3 minus 3, 0. Now, next question. 108 divided by 9. Here, 1 is less than 9. So, 1 divide hoga nahi. So, 10 ko divide karenge. और जो आंसर लिखेंगे हम 1 के ऊपर नहीं लिखेंगे, 0 के ऊपर लिखेंगे. सो 9 1 से 9, 10 minus 9, 1, 8 comes down and 9 2s are 18, 8 minus 8, 0 and 1 minus 1, 0. Next question, 232 divided by 2. Here first digit is 2 and 2 equals 2. So, 2 1 is 2.
2 minus 2, 0. 3 comes down. Also, 2 ones are 2. 3 minus 2, 1. 2 comes down. So, 12. And 2, 6 are 12. 2 minus 2, 0. And 1 minus 1, 0. Next question. 428 divided by 2. Here first digit is 4, and 4 is greater than 2. So 2 ones are 2, 2 twos are 4, 4 minus 4 0, 2 comes down. 2 ones are 2, 2 minus 2 0, 8 comes down, and 2 fours are 8, and 8 minus 8 0. So answer is 214. Now, next question, page number 130. Meera made 204 candles to sell in the market. She makes packets of 6. So, how many packets will she make? Meera made 204 candles. उसने 204 candles बनाई है to sell in the market. And she makes packets of 6. और वो 6 के packets बना रही है. So how many packets will she make? तो वो total कितने packets बनाएगी? And if she packs them in packets of 12, then how many packets will she make? तो अगर वो 12 में भी पैकेट बनाती हैं, तो कितने पैकेट्स बनाएंगी? उसने टोटल कैंडल्स बनाई हैं 204. पहले वो 6-6 के पैकेट बनाती हैं, तो कितने पैकेट बनेंगे? और अगर वो 12-12 के पैकेट्स बनाती हैं, तो कितने पैकेट्स बनेंगे? तो पहले हम पता करते हैं कि 6-6 के पैकेट्स बनाएंगी, तो टोटल कितने पैकेट्स बनेंगे? So total number of candles to be sold in the market equals 204. And number of candles in one packet equal 6. So number of packets of candle made by Meera equals 204 divided by 6. So 204 divided by 6. So 2, तो यहाँ पे छोटा डिजिट है, तो ये डिवाइड होगा नहीं. So 2 and 0 को इकट्ठा करो और 20 बन जाएगा. 6 के टेबल में 20 नहीं आता, लेकिन 20 से छोटा डिजिट आएगा. 6 3 सार 18, एंड 20 माइनस 18 इक्वल्स 2. 4 कम्स डाउन, एंड 2 4 बिकम्स 24. नाउ 6 4 आर 24. 4 माइनस 4 0, 2 माइनस 2 0. 204 डिवाइडेड बाय 6 इक्वल 34. तो अगर वो 6-6 के पैकेट बनाती हैं, तो 34 पैकेट्स बनेंगे. एंड नाउ अगर वो 12 के पैकेट्स बनाती हैं, तो सो नंबर ऑफ कैंडल्स इन वन पैकेट इक्वल 12. अगर वो 12 के पैकेट्स बनाती हैं, तो नंबर ऑफ पैकेट्स मेड बाय मीरा इक्वल्स टोटल नंबर ऑफ कैंडल्स, दैट मींस 204 डिवाइडेड बाय 12. 204 डिवाइडेड बाय 12, या 20 है और 12 है, 20 डिवाइड होगा 12 से, यस होगा. 12 वंस आ 12, 20 माइनस 12, 8, 4 कम्स डाउन, 84 आ गया यहाँ पे. और 84 12 के टेबल में कहाँ आता है? सो 12 सेवेंस आ 84, 4 माइनस 4 0, एंड 8 माइनस 8 0. सो आंसर इज 17 पैकेट्स. तो मीरा है वो 17 पैकेट्स बना सकती है, अगर वो 12 के पैकेट्स बनाती है तो. Next question. On sports day, 161 children are in the school playground. They are standing in 7 equal rows. How many children are there in each row? Sport day ke din, agar playground mein 161 children hai, and they are standing in 7 equal rows, और उन्होंने
सात इक्वल लाइन बनाई हुई है, रोज बनाई हुई है. सो हाउ मेनी चिल्ड्रन आर देयर इन ईच रो, तो एक रो में कितने बच्चे होंगे. सो टोटल चिल्ड्रन इक्वल्स 161 एंड नंबर ऑफ रोज इक्वल 7. सो नंबर ऑफ चिल्ड्रन इन ईच रो इक्वल 161 डिवाइडेड बाय 7. सो 161 डिवाइडेड बाय 7, 7 वंस आर 7, 7 टूस आर 14, 16 माइनस 14 2 वंस कम डाउन एंड 7 थ्री आर 21, 1 माइनस 1 0 एंड 2 माइनस 2 0. सो आंसर इज 23. सो देयर आर 23 चिल्ड्रन इन ईच रो. नाउ नेक्स्ट पोर्शन स्टोरी प्रॉब्लम. Here, Srishti's grandma is asking her to make problem. Grandma says, look at the picture and make question on it. And Srishti says, there are three crates and each crate has 24 bottles in it. There are 1, 2, and 3 crates. And in each crates there are 24 bottles. So how? उसको question frame करना है, तो उसने question क्या frame किया है कि how many bottles are there in all? अभी तक हम question का answer दे रहे थे, अब हमें answer बता दिया गया है और हमें question बनाना है. तो सृष्टि ने यहाँ पे question बनाया है कि how many bottles are there in all? Now question for you, number 1, page number 131. There are 8 packets of rakhis. By mistake, मैंने spelling गलत लिख लिया यहाँ पे राखी का. And each packet has 6 rakhis in it. So make question. Your question. Yes. How many rakhis are there in all? फिर से यहाँ पे K की जगह पे C लिख दिया मैंने. यहाँ पर भी K की जगह पे C लिख दिया है. आप इसको करेक्ट कर दीजिएगा. Number 2. There are 10 packets of sugar and Shaurav paid 110 rupees for all the packets. Framework question. There are 10 packets of sugar and Shaurav paid 110 rupees for all the packets. So question is, what is the cost of one packet of sugar? One packet ki to bata hi nahi, humne to total bata diya hai ki itne paid kiye hai itne packets ke, to ek packet ka kitna hoga. Is tarike ka question ban sakta hai, what is the cost of one packet of sugar? Number 3. There are 35 students in 7 rows and each row has the same number of students. So frame the question for this problem. Iske liye aap question frame kare. So question is, how many students are there in each row? Ek row mein kitne students baithe hain? Number 4. Hari, Seema, Chinku and Lakshmi are going to Guwahati and the cost of one rail ticket is rupees 62. Yes, frame your question. Hari, Seema, Chinku and Lakshmi are going to Guwahati. Guwahati ja rahe hain and the cost of one rail ticket is 62. So question is, what is the total cost of the 4 rail tickets? तो चारों के मिला के अगर टिकट खरीदेंगे तो कितनी कॉस्ट होगी? Question number 5. 1 meter of cloth cost rupees 20 and Leibek brought some clothes and paid rupees 140. Frame your question.
1 मीटर ऑफ क्लॉथ कॉस्ट रुपीज 20, 20 रुपीज पर मीटर है, 1 मीटर का 20 रुपीज है। एंड लिल बैग ब्रॉट सम क्लोथ एंड पेड रुपीज 140, और कुछ क्लोथ खरीदा है, कितना खरीदा वो पता नहीं है, लेकिन टोटल उसने 140 पेड की है। तो इसके लिए क्वेश्चन क्या बना सकते हैं, हाउ मेनी मीटर्स ऑफ क्लोथ डीड लिल बैग बाय, लिल बैग ने कितना मीटर कपड़ा खरीदा है, ये हम क्वेश्चन बना सकते हैं। ओके, दिस इज द एंड ऑफ दिस चैप्टर, चैप्टर नंबर 11, टेबल्स एंड शेयर्स। एंड इफ यू लाइक माय वीडियो देन सब्सक्राइब माय वीडियो एंड ऑल्सो शेयर टू योर अदर फ्रेंड्स। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।